यार, अगर तुम नेचर लवर हो ना, तो ये सुनना बहुत जरूरी है। रेडी हो फर्क लाने के लिए? सोचो जरा, एक दुनिया जहां पेड़ ही ना हो, नदियां ना हो, चिड़िया ना हो। सुनने में ही कितना बुरा लग रहा है ना? पर अगर हम सब मिल जाएं, तो इसको बदल सकते हैं। छोटी छोटी चीजें जैसे पेड़ लगाना, कचरा कम करना और पानी बचाना, इन सब से बहुत फर्क पड़ता है। नेचर को प्यार करो यार, क्योंकि ये सिर्फ एक रिसोर्स नहीं है, ये हमारा घर है। आज के तुम्हारे छोटे छोटे काम एक हरा भरा कल बना सकते हैं। नेचर से प्यार करो और ये तुम्हें भी बहुत कुछ देगा।